आज के शॉर्ट वीडियो में दोस्तों आपके लिए लेकर आए एक बेहतरीन गिरलैंडो शो क्वालिटी की अच्छी अडर क्वालिटी। दोस्तों ऐसी गोमाता हर दिन देखने को नहीं मिलती। तो सभी भाइयों को राम राम नमस्कार। आप देख रहे हो यूट्यूब चैनल करण राव डेयरी फार्म और मैं लक्ष्मण राव। तो दोस्तों आज के शॉर्ट वीडियो में दूसरे ब्यांत की गिरलैंडो गोमाता है और दोस्तों जस्ट इसने अभी 1 घंटा पहले बछड़ी को जन्म दिया है और इस गोमाता की मिल्क कैपेसिटी दोस्तों 22 लीटर से प्लस की है। और दोस्तों कीमत 1,25,000 रुपये। कोई भी भाई खरीदने का इच्छुक है तो स्क्रीन पे नंबर मेंशन हो रहा है 78 786 098 40, इस पे कॉल करें।